ये डेली हैबिट्स आपकी स्पाइन को नुकसान पहुंचा रही है। नंबर वन, लंबे समय तक एक जगह पे बैठे रहना, जिसके कारण आपके रीढ़ की हड्डी पे प्रेशर आता है, आपके स्पाइन पे प्रेशर आता है। नंबर टू, बैक को रोल करके बैठना, झुक कर बैठना, इससे आपके गर्दन पे, कमर पे प्रेशर महसूस होता है। नंबर थ्री, एक ही जगह पे लंबे समय तक एक ही पोस्चर में बैठना, जैसे कि कंटिन्यू मोबाइल देखना, कंटिन्यू टीवी देखना, इससे आपके पोस्चर में इम्बैलेंस आता है, मिस अलाइनमेंट होती है। तो दोस्तों, आप चाहते हो आपको एक तकलीफ से बच जाए, तो मेरी एक रिक्वेस्ट है, आप लंबे समय तक एक ही पोस्चर में मत बैठो, बीच बीच में स्ट्रेचिंग करते रहो, तो आपको ये नुकसान नहीं होगा।